अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम टू अनदर एक्साइटिंग वीडियो। आज की वीडियो हम स्टार्ट करते हैं बोमियों के साथ। सो हमने ये डार्क से ऑर्डर किए हैं ज़बरदस्त ड्रेसेस। सो इनको ओपन करते हैं और फिर आपको दिखाते हैं। सबसे पहले लेते हैं सीज़र और इनको करते हैं कट। ये नो ड्रेस ही काट दूँगी इसी वाह, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। होप सो अच्छे आए हैं। ये ड्रेस मैंने इनका ऑर्डर किया, जैसे ही मैंने ऐड टू कार्ट किया और जाके मैं करने लगी ऑर्डर को कंफर्म, तो वो स्टॉक आउट हो गया, आउट ऑफ स्टॉक हो गया। तो फ़ौरन से एक ये मैंने किया है ड्रेस 3 पीस आर्टिकल है। नेक्स्ट जो है वो मैंने ये वाला किया है। तो मैं ओपन करके फिर आप लोगों को वन बाय वन दिखाऊंगी। इसे पूछो कौन सा पहले ओपन करें। रोमी कौन सा करें? रोमियो, दिस वन। ओके, बोमी कह रही है उधर ओपन करें। सो पहले किसने खोल के रखा हुआ है, ये खोलना पड़ेगा। तो फ्रेंड्स, ये है सबसे पहले वाला आर्टिकल, जो कि है कुछ इस तरह से, और इसका जो है कंप्लीट डिज़ाइन है। चलिए मैं शर्ट ओपन करके दिखाती हूँ सबसे पहले आपको। ये इसका कुछ डिज़ाइन है शर्ट का। ये आई थिंक इसके बाजू इस तरह का एक साइड में कंफ्यूजिंग ड्रेस पड़ा हुआ। हाँ जी, ये आई थिंक फ्रंट साइड है इसकी। ये है शर्ट और ट्राउज़र जो है वो इसके साथ प्लेन ही है, ये वाला ब्लैक। JDart का हमारा फर्स्ट एक्सपीरियंस है। मुझे ये कोई इतना अच्छा नहीं लगा। ये है खद्दर का, मुझे प्योरी ब्लैक का ही लगा।